कौन है? कौन है मम्मा का लाडला? कौन है मम्मा की बेटी? अरे बहुत शोर कर रहे हो राम। शिया को नींद आ रही है। शिया को नींद आनी है। हाँ, बहुत चिल्ला रहे हो तुम। शिया को नींद आ रही है। नींद आ रही है शिया को। हाँ, शिया को नींद आ रही है और राम को खेलना है। मेरे राम को खेलना है मम्मा के साथ।